بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أنهم فعلوا ما يوعدون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا صدر اجلاس معزز سامعین بزرگان دین نوجوان ساتھیوں دینی ماں اور بہنوں بہت سارے مشائخ اور علماء آپ حضرات کے سامنے گفتگو کر چکے ہیں اور ہم نے کسی کا کوئی پروگرام سنا نہیں کہ مجھے معلوم ہو کہ کیا کہہ چکے ہیں ممکن ہے کہ باتیں کچھ ٹکرا جائیں تو ہم معذرت چاہتے ہیں کوشش یہی کریں کوئی بات نہ ٹکرائے لیکن اسٹیج ہے علماء تھے اس سے پہلے گفتگو کی ہو سکتا ہے کچھ باتیں وہی ہوں جو آپ سن چکے ہیں لیکن اس میں بھی اللہ تعالیٰ خیر کرے گا دوستو بغیر کسی لمبی تمہید کے آپ کے سامنے جو کچھ ہم رکھنا چاہتے ہیں اس کو بتائیں کہ آج سیاسی فتنہ دینی فتنہ یا اور جو مشکلات آفتیں بلائیں ضلالت و گمراہی آج پھیل رہی ہے اس کا سد باب ہم کیسے کر سکتے ہیں ہم اپنے آپ کو کیسے ضلالت و گمراہی سے بچائیں موجودہ ہر قسم کے فتنے ان فتنوں سے ہم کیسے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں اور اپنی نوجوان نسلیں اپنی قوم کو ہلاکت و بربادی سے ہم کیسے بچائیں اس کے چند اسباب ہیں انہی اسباب کا تذکرہ ہم آپ کے سامنے کرتے ہیں امید ہے کہ آپ ان کو غور سے سنیں گے یاد رکھیں گے عمل میں لائیں گے اور غیروں تک پہنچانے کی کوشش کریں گے دوستو اس سلسلے میں سب سے پہلی چیز جو ہمیں اور آپ سب کو جاننا ضروری ہے کہ ہم اپنے آپ کو فتنے سے بچائیں ضلالت و گمراہی ہر قسم کے انحرافات سے بچائیں تو سب سے پہلی چیز یہ ہے دوستو کتاب اللہ اور سنت رسول کی تعلیم حاصل کرنا کتاب اللہ
सुन्नत रसूल की तालीम हासिल करना। इंसान के पास अगर रोशनी होती है तो कभी सर से कोई चीज टकराती नहीं, आदमी का पैर किसी खड्ढे में नहीं जाता, पैर में कोई ठोकर नहीं लगती। क्यों? इंसान रोशनी में है, वो देख रहा है कि सामने खड्ढा है, बिजली का खंभा है, कार खड़ी है। इंसान अगर रोशनी में है, नजर आ रहा है, तो नुकसान और फायदे पहुंचाने वाली तमाम चीजों को अच्छी तरह से समझ लेता है, किनारे से निकल जाता है ताकि अपने जान माल महफूज रखे। और अगर इंसान तारीकी में हो तो रस्सी पड़ी है तो उसको भी सांप समझ करके भागता है इंसान। क्यों? सांप टेढ़ा मेढ़ा रहता है, रस्सी पड़ी हुई तो इंसान सांप समझ लेता है। ये सारी चीजें रोशनी में अगर इंसान को के पास लाइट है, रोशनी है, तो अपने आप को बचा लेता है। अल्लाह ताला ने कुरान को, नबी की सुन्नत को, दीन को नूर करार दिया। कद जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुन मुबीन, अल्लाह ताला की तरफ किताब आ गई, नूर आ गया, यानी इस्लाम नूर है, अल्लाह की किताब नूर है, शरीयत इस्लामिया एक लाइट है जो गुमराही जलालत और हक और बातिल में जिसके जरिए इंसान फर्क करता है। इसीलिए सबसे पहले कोशिश करें हम और आप, खुसूसन हमारी नौजवान नस्ल, किताब सुन्नत को सीखने के। दोस्तों हम जितना सीखेंगे उतना ही खुद अपने आप को बचाएंगे और गैरों को भी आगाह करेंगे। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तालाबुल इल्म फरीदतुन अला कुल्ली मुस्लिम, हर मुसलमान पर इल्म हासिल करना अल्लाह ने ताला ने फर्ज करार दिया है। इतना इल्म हासिल करना जिससे इंसान अपनी इस्लामी जिंदगी गुजार सके और रोजमर्रा के मसाइल को हल कर सके, इतना इल्म हासिल करना हर मर्द हर औरत पर फर्ज है। अगर इतना इल्म नहीं है तो हम कभी अपने आप को गुमराही से नहीं बचा सकते। दूसरी चीज दोस्तों, कुरान और हदीस की तालीम जहां हो, अगर अल्लाह ताला ने पढ़ने का मौका बचपने में नहीं दिया है तो आज अगर कहीं किताब व सुन्नत का दर्स होता है, तब दावत होती है, उसकी तालीम दी जाती है, तो थोड़ा सा वक्त निकाल करके दोस्तों वहां हाजिर होने की कोशिश करें। अगर आप इल्म सीखने सिखाने, किताब सुन्नत के सुनने सुनाने से जुड़े रहेंगे तो अल्लाह ताला आपको हर किस्म के ज़लालत गुमराही और फितनों से आपको महफूज रखेगा। सूरत आले इमरान की आयत रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, वकैफ तकफुरूना व अंतुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाहि व फीकुम रसूलुहु व मन यातसिम बिल्लाह फकद हुदिया इला सिराति मुस्तकीम। कैफा तकफुरूना, तुम कैसे कुफर और शिर्क में, जलालत और गुमराही में, इन्हराफ में कैसे तुम मुब्तला हो सकते हो, जबकि तुम्हारे दरमियान अल्लाह के रसूल मौजूद हैं, वह तुथला तुथला अलैकुम, और अल्लाह ताला के किताब का दर्स दिया है, अल्लाह की किताब पढ़ करके तुम्हें सुनाई जाती है। वमन यातसिम बिल्लाह, अल्लाह की रस्सी को, अल्लाह की किताब को, नबी की सुन्नत को सीखने सिखाने के लिए जो वक्त निकालेगा, अल्लाह फरमाते फकद हुदिया इला सिराते मुस्तकीम, तो अल्लाह यकीनन उसको सिराते मुस्तकीम की हिदायत देंगे और उस पर कायम रखेंगे। इसीलिए दोस्तों
بڑی عالیشان بات کہی مشہور صحابی ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کن عالما او متعلما او مستمعا او محبا ولا تكن خامشا. اللہ اکبر. یہ صحابی رسول جلیل القدر صحابی ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اپنے شاگردوں کو امت مسلمہ کے نوجوانوں کو کیا تاکید کرتے ہیں, کن عالما کن عالما او متعلما او مستمعا او محبا ولا تکن خامشا. یہ چار درجے ہیں دوستو, ہلاکت اور بربادی سے, تباہی ضلالت و گمراہی سے بچنے کے لیے چار ذریعے ہیں دوستو. کہتے کیا ہیں, کن عالما, پہلے تو عالم بننے کی کوشش کرو. کن عالما, پہلے عالم بننے کی کوشش کرو, اور اگر عالم نہیں بن سکے, عالم نہیں بن سکے تو او متعلما, حالات سازگار نہیں تھے, ماں باپ نے توجہ نہیں کی, عالم بننے کا زمانہ گزر گیا, تو کم سے کم دوسرا درجہ کیا ہے, اپنے آپ کو ہلاکت سے بچانا ہے, او متعلمن, تو ہمیشہ متعلم یعنی دین سیکھنے والے بن جاؤ. ہفتے میں ایک دن دو دن جہاں مسجد میں درس ہو رہا ہو, درس و قرآن, درس حدیث یا اس قسم کے اجتماعات ہو رہے ہوں, تو چاہیے کہ سیکھنے کی نیت سے ایسی جگہ پہنچ جاؤ. کن عالما او متعلما, اور اگر عالم بھی نہیں بن سکتے, اسٹوڈنٹ بھی نہیں بن سکتے, تو او مستمعا, کم سے کم سننے والے بن جاؤ. کتنی آسانیاں ہیں دوستو, سننے والے بن جاؤ, سننے والے بن جاؤ. دین کی باتیں ہو رہی کہیں بیٹھ کے سن لو. اور ہم تو کہتے ہیں ہفتے بھر میں اگر انسان جمعے کے دن اول وقت نہا دھل کر کے جمعے کا خطبہ سننے کے نیت سے اگر اول وقت مسجد میں آ جائے, تو کم سے کم ہفتے میں آدھا گھنٹہ, آدھا گھنٹہ, 35 منٹ, 40 منٹ, کبھی پون گھنٹہ, 45 منٹ اگر توجہ کے ساتھ خطبہ سن لے, تو ذرا سوچے سال بھر میں کتنی کلاسیں اس نے اٹینڈ کر لیا, کتنے ہو گئے بیٹے بولو, 52. جو 52 درس سن لے گا اتنے میں تو پی ایچ ڈی ہو جاتی ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ اے وقت او مستمع, عالم باپ نہیں بنایا, ماں نے توجہ نہیں دی, حالات ہو سکتا ہے اچھے نہیں رہے ہو, آپ شیطانی کر رہے تھے بچپنے میں, ماں باپ نے چاہا نہیں پڑھے, تو کم سے کم مستمع بن جاؤ, سننے والے بن جاؤ. کتنا ضروری ہے, آپ صرف سننے والے بن جائیں پھر ذرا دیکھو کیا اونچا مقام و مرتبہ. صحیح بخاری کی حدیث سنیں گے آپ لوگ کہ تھک گئے ہیں, چائے ملی کہ نہیں, مل گئی, نہیں تو کڑک چائے کوئی پلا دے گا مطلب تو ساری سستی دور ہو جائے گی. اب آپ بتائیے, مسجد نبوی ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کچھ کھڑے ہو کر کے لوگوں کو تعلیم دے رہے تھے. مسجد نبوی جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھی, یہ ایسے بند مسجد نہیں تھی, بس اتنی اونچی دیوار چاروں طرف سے گھیری ہوئی, چھپر ڈال دیا گیا تھا تاکہ دھوپ اور بارش سے بچ جائے, اور بس اتنی اونچی دیوار 2.5-3 فٹ کی چاروں طرف سے گھیر دی گئی تھی کہ اس سے کوئی جانور مسجد میں نہ آ جائے. اس لیے باہر آنے جانے والے برابر نظر آتے, کون جا رہا ہے, گزرنے والے دیکھتے کہ مسجد میں کیا ہو رہا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کچھ لوگوں سے خطاب کر رہے تھے, سمجھا رہے تھے. تین دوست ایک ہی ساتھ راستہ پکڑے گزرے, اور ان تینوں نے دیکھ لیا کہ نبی علیہ السلام کھڑے ہو کر کے کچھ لوگوں کو بتا رہے ہیں. تینوں کو اللہ نے توفیق دی, مسجد کے اندر آ گئے.
जब तीनों एक ही साथ मस्जिद में दाखिल हुए तो अब जरा गौर से सुने, तीनों के तीन किरदार अलग अलग रहे। एक आया ऐसे झांकता है, देखता है, सोचता है कि अल्लाह के रसूल के कितने ज्यादा करीब पहुंच जाएं। क्यों? अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के जितने करीब होंगे उतनी बातें सुनने में आएंगी, उतने ही बातें समझ में आएंगी। इसलिए बेचारा कोई परवाह न किया, इधर उधर देखा, किनारे से चल करके बिल्कुल अल्लाह के रसूल के बाजू में आके बैठ गया। लोग घूरते थे, देखते थे, कोई परवाह नहीं, आया किसी को तकलीफ नहीं दिया, किनारे से आके बैठ गया, अल्लाह के रसूल ने देख लिया। अब दो बाकी रह गए। दूसरा सोचता है आगे जाएंगे तो लोग कहेंगे आया है बाद में, और बैठता है आगे जा करके, शर्म आती है उसको, और सुनने का भी दिल चाह रहा है। क्यों? अल्लाह के रसूल इतनी प्यारी प्यारी दीन की बातें बता रहे हो, दीन सिखला रहे हो, और हम आकर के वापस चलेंगे, ये भी बड़ी बेशर्मी की बात है। वो बेचारा आखिर में जहां मजलिस खत्म होती थी वहीं बैठ गया। दो के किरदार हो गए। तीसरा जो था, तीसरे न आगे गया न वहां बैठा, आखिर में क्या, मुझे बहुत काम है, मैं बहुत बिजी हूं, ये लोग फालतू हैं जो बैठे, हमारे पास इतना सुनने का टाइम नहीं है। आगे बात समझ में, जरा अपने हालात का जायजा लेना, कहीं आज मुसलमान ऐसा तो नहीं कर रहा है, हम और आप तो नहीं कर रहे हैं कि दीन की बातें कहीं, नहीं हम बहुत बिजी हैं, ये लोगों काम ही है, जब जा देखो सुन सुना रहे हैं। उस न बैठा न सुना और वापस चला गया। तीनों के तीन किरदार को नबी अलैहिस्सलाम सामने देख लिया। आपने बात मुकम्मल की। जब बात मुकम्मल हो गई तो आपने लोगों, मैं तुम्हें तीन आदमियों का किस्सा सुनाता हूं। लोग समझने के, सो पुरानी गुजरी हुई उम्मतों के कोई दास्तान कोई किस्सा होगा सुनाते होंगे, ये नहीं खबर कि अभी का किस्सा है। अल्लाह सुन फरमाया तीन आदमियों का किस्सा बयान करता हूं, अब गौर से सुने। अम्मा अहदहुम फआवा इलल्लाह फआवाहु, उन तीनों में से एक इंसान अल्लाह के और अल्लाह की और रसूल की बातें, दीन की बातें सुनने के लिए अल्लाह के रसूल के करीब आया कि करीब बैठ कर सुनो। अल्लाह उसके इस अमल से इतना खुश हो गया, फआवाहु अल्लाह, वो अल्लाह की रसूल की बातें सुनने के लिए नबी के करीब आया तो अल्लाह के को उसकी ये अदा इतनी अच्छी लगी कुल्लो, उसको अल्लाह ने अपना बना लिया, अल्लाह ने उसको अपना लिया, अपना बना लिया। अल्लाह अकबर, कितनी बड़ी फजीलत है दोस्तों। अगर नहीं तो कम से कम सुनने वाले तो बन जाए बैठ करके। नंबर दो, आरफ में दूसरा आदमी जो था वो आगे तो नहीं आया लेकिन मारे शर्म के वहीं पीछे बैठ गया, लेकिन सुना जरूर, सुना जरूर। जब वो आगे आने से शर्माता है और वापस जाने से भी शर्माता है तो अल्लाह ताला ने उस पर भी अपनी रहमतों का दरवाजा खोल दिया। क्यों? अल्लाह को उससे ज्यादा हया आती है कि मेरे नबी की जबान से निकली हुई दीन की बातें सुनने के लिए अगर बैठ गया तो दूर ही बैठा लेकिन गया नहीं, अल्लाह उस पर भी अपने रहमतों को दरवाजा खोल देते हैं। जरा सोचो, आज मस्जिद के अंदर अगर हमारे दर्स कुरान होने लगे तो लोग सलाम फेरने के पहले ही उठने की तैयारी, क्यों? मौली साहब देख न ले कि भागा जा रहा है। सोचो जरा सा, किसकी बातें सुनने से भाग रहे हो? बाप ने आदिम नहीं बनाया, मां को नहीं परवाह थी या बेचारों के सामने उतरा था, आपने अपनी सारी जिंदगी बर्बाद कर दी, कम से कम सुनने वाले तो बन जाओ। कहीं दीन की बातें हो रही है बैठ के सुन लो 10 मिनट 15 मिनट। अल्लाह अकबर, आपने फरमाया दो हो गया, तीसरा इंसान अम्मा सालिसहुम, तीसरा इंसान जो था फआरज़ा,
उसने अल्लाह उसके रसूल की बातें और दीन सीखने से एराज कर लिया, दीन की बातें सुनने से एराज कर लिया, तो फआरद अल्लाह अनु, अल्लाह ने भी अब से अपने आप को उससे अल्लाह ने एराज कर लिया। जब अल्लाह उसके रसूल की बातें सुनना उसको गवारा नहीं, उठ के चला गया, तो अल्लाह ने भी अपनी रहमतों का दरवाजा उस पर बंद कर दिया। तो दोस्तों बात चल रही थी कम से कम सुनने, कुन आलिमन, पहले आलिम, नंबर दो औ मुतअल्लिमन, स्टूडेंट बनो, लो किताब, आओ बैठ किसी के पास सीख लो, तर्जमा लिख लो। नंबर तीन औ मुस्तमेअन, अगर नहीं मौका मिला तो कम से कम तीसरा दर्जा सुनने वाले बन जाओ। हफ्ते में एक दिन कम से कम, हफ्तावारी कोई इज्तिमा हो, हफ्तेवारी जुमे का खुतबा है, कम से कम दोस्तों इसकी तो लिहाज, इतना तो लिहाज रखो, थोड़ा सा वक्त निकालो और चले जाओ बैठ करके सुनो। नंबर चार, अगर कोई इंसान ऐसा है ना आलिम बन सका ना मुतालिम बन सका और ना तो मुस्तमे सुनने वाला बन सका, तो अल्लाह अब दर्दा रदी अल्लाह तारण कहते कम से कम अल्लाह के मंदे औ मुहिबन, सिखलाने वाले आलिम से और इल्म से मोहब्बत करने वाला बन जा, ये आखिरी दर्जा है। औ मुहिबन, कम से कम दीन सिखलाने वालों से मोहब्बत तो कर, अदब व एहतराम तो कर, उनसे उल्फत मोहब्बत रख, दीन सीख, दीन से मोहब्बत हो, आखरत से मोहब्बत हो। अबू दर्दा रज़ी अल्लाह तआला कहते हैं ये आखिरी दर्जा है, और ये कोई मामूली चीज नहीं। अरबी शायर कहता है उहिब्बु सालिहीन वलस्तु मिनहुम लअल्लाह यरज़ुकुनी सलाहा, अल्लाह अकबर, कहते हैं अरबी शायर कहता है मैं बुजुर्ग तो नहीं बन सका, सालिहीन में तो शामिल नहीं हो सका, लेकिन उनसे मोहब्बत करता हूं, शायद की लअल्लाह यरज़ुकुनी सलाहा, मुझे रब से कभी उम्मीद है दीनदारों से मोहब्बत करूंगा तो हो सकता है मोहब्बत की बरकत से अल्लाह मुझे भी दीन दे दे। चार हो गए। एक बड़ा अजीब सवा क्या सुनाएंगे, हमारे हिंदुस्तान का, बरसगीर का तकसीम से पहले एक बहुत बड़ा मालदार दिल्ली के अंदर आकर के आबाद हुआ, पंजाब से, दौलत की रेल बेल, यानी दिल्ली का मालदार तरीन इंसान। कुछ उल्मा ने उनको मशवरा दिया कि आप एक मदरसा कायम करें, तो एक मदरसा कायम किया जिस मदरसे का नाम रखा गया दारुल हदीस रहमानिया। क्या दारुल हदीस रहमानिया? दिल्ली का अकेले 100 तलबा का खाना, मदरसीन की तनख्वाह, सब कुछ अकेले अपने जेब खास से चलाते रहे, लेकिन न आलिम बना न मुतालिम बना न मुस्तवे बना, क्या बना? चौथी चीज मुहिबन, मोहब्बत करने वाला। कैसी मोहब्बत? एक अजीब और गरीब मिसाल, इतना मालदार इंसान जब खाने के हॉस्टल में जब तलबा खा लेते थे, एक हाल क्या कहते हैं डाइनिंग रूम, क्या कहते हैं डाइनिंग रूम जो था तलबा का, दस्तरखान बिछा करके बावर्ची ला के खाना रख देता, बच्चे जब खा के चले जाते तो बावर्ची बर्तन उठाता था। बावर्ची कहता है मैंने कई मर्तबा देखा कि जब बच्चे खा के चले जाते और मैं सोचता कि अभी तो बच्चे खा के उठेंगे और हम उसी और काम में मशगूल हो जाता, कहता है कि जब मैं बर्तन उठाने के लिए जाता तो मैंने देखा वो मदरसा चलाने वाला जो है मालदार, वो बच्चों का जूठा खा रहा है। क्या खा रहा है? बच्चों का जूठा। अल्लाह अकबर, बच्चों का जूठा खा रहा है।
कहता है बावर्ची कि ऐसे हालात भी हमने देखे कि बच्चों ने अगर खाना खाया और प्लेट उंगली से चाट के साफ नहीं किया तो कहते मैंने उस ताजिर को देखा अपनी उंगली से पोंछ के चाट रहा था, बच्चों का जूठा खा रहा है। कहा वो मैंने वक्त भी देखा एक मर्तबा कि बच्चों ने गोश्त खा के हड्डी चूस के फेंक दी थी तो उस हड्डी को हड्डी चूस रहा था। इतना बड़ा आलिम, कहा मैंने एक दिन बर्दाश्त किया, दो चार मर्तबा देखा, बीवी नालायक है, बीवी खिदमत गुजार नहीं है, शायद किसी खाना नहीं देती इसलिए बच्चों का जूठा चुपके से खा रहा है, नौकर अच्छे नहीं, बीवी से झगड़ा है, आखिर आके क्यों खाता है। कई मर्तबा उसने देखा, अब अगर बता दे तो घर वाले नाराज, नहीं बर्दाश्त कर सका। एक दिन सदर मुदर्रिस से उसने बताया कि नादिम साहब को मैंने कई बार बच्चों का जूठा खाते हुए देखा है और बच्चों के प्लेट में कोई चीज लगी है उसको उंगली से साफ करके मैंने चाटते हुए देखता है, मैंने हड्डियों को चूसते हुए देखा है बच्चों का जूठा। बहरहाल उसने अमानतदारी के साथ बतला दिया। जब बताया तो सदर मुदर्रिस थे, उन्होंने जाकर के एक दिन नादिम साहब से पूछा, मदरसे के मोहतमिम से, कि आखिर आप ऐसा क्यों करते हैं, आपके घर में खाना नहीं क्यों, जो देख लेंगे क्या कहेंगे कि अपने मालदार होकर के जूठा चाटते हैं। आंखों में आंसू आ गए, कहा देखो अब मैं आलिम नहीं बन सका, माँ बाप ने कोई तवज्जो नहीं, मालदार था बिजनेस में लग गया, तालिबे इल्म भी नहीं बन सका, हालात अच्छे नहीं थे, न आलिम बना न तालिबे इल्म बना, और इतना बिजनेस में मशगूल हूं कि यहां असातिज़ा सबक देते हैं तो सुनने का भी मौका नहीं लग जाता था। तो ये असल में मैं सोचता हूं कि ये तलबा हैं, ये हमने सुना है उलमा कहते हैं इस तालिबे इल्म अल्लाह के रसूल का मेहमान होता है। हदीस सीखने वाले, हदीस सिखाने वाले, किताब व सुन्नत की तालीम लेने वाले किसके मेहमान होते हैं, अल्लाह के रसूल का। अल्लाह ने सब कुछ दिया है लेकिन बच्चों का जूठा मैं इसलिए खा लेता हूं कि शायद इस मोहब्बत की बरकत से अल्लाह मुझे भी थोड़ा सा इल्म दे दे। मेरे भाइयों जरा बताओ, ये अगर हम दीन पर कायम रहना चाहें तो ये कम से कम कितनी, आप क्या समझते हैं, मोहब्बत करने वाले बन जाओ। एक हदीस सुना के बात को आगे बता देता हूं, ये लिल्ला फिल्ला मोहब्बत इसका कितना ऊंचा मकाम है और आज खत्म हो गया ये। अल्लाह अकबर। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं एक शख्स दुनिया के उस किनारे है और दूसरा दुनिया के इस किनारे है, मुलाकात का कोई चांस नहीं, कोई मौका नहीं, कोई रास्ता नहीं मुलाकात का आपस में, लेकिन सुन रखा है कि मेरा एक मोमिन भाई वहां रहता है और दूसरा सुना मेरा एक मोमिन भाई वहां रहता है, सिर्फ एक दूसरे के बारे में सुना है लेकिन ईमान वाला है, अपने घर में बैठ करके अपने वतन में बैठ करके वो दोनों आपस में मोहब्बत करते हैं। ये लिल्ला फिल्ला मोहब्बत जो है दीन की बिना पर, दीनदारों की वजह से ये मोहब्बत इतने काम की है दोस्तों कि अल्लाह सुरी शात्र माते जब क्यामत के दिन हशे के मैदान में हिसाब किताब के लिए दोनों में से एक आया, हिसाब किताब ले लिया और जन्नत में जाने का नाम है आमाल किस में मिल गया, फअम्मा मन ऊतिया किताबहु बिया मैंने दाएं हाथ में मिला। तो अल्लाह ने फरमाया ये
अपना दाखिल होने वाला ये कार्ड ले लो, नामे आमाल जाओ, लेकिन अभी जन्नत में जाना नहीं, खड़े रहो। बेचारा सोचता है सब कुछ मिल गया, जल्दी जन्नत में जाए, लेकिन अल्लाह ने पता नहीं नो एंट्री लगा दी, यहीं खड़े रहो, यहां से जाना नहीं तुम। बेचारा सोचता है सन्नामे आमाल मिल जाने के बाद अब कौन सी गलती मेरी नजर आ गई जिसकी पर अल्लाह नहीं रोक ले, यहीं खड़े रहो। थोड़ी देर के बाद दूसरे की बारी आई, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसका हिसाब किताब लिए। जब हिसाब किताब लेके फारिग हुए और नामे आमाल दाएं हाथ में मिला तो अल्लाह पूछते हैं तुम उसको पहचानते हो? अल्लाह मैं नहीं पहचान, मैंने तो आज पहली मरतबा इसकी शक्ल देखी है। पहले बारे से पूछते हैं तुम इसको जानते हो? अल्लाह बिल्कुल नहीं जानता, शक्ल नहीं देखी थी आज तक। अल्लाह फरमाते हैं तुम किसी मोमिन से दुनिया के उस किनारे था, सिर्फ दीन की वजह से ईमान की वजह से मोहब्बत करते थे? कहता अल्लाह ताला हाँ उससे तो मोहब्बत करता था। दूसरे से पूछते हैं अल्लाह मैं भी उससे बड़ी मोहब्बत करता था। अल्लाह फरमाए वो तुम दोनों यही हो, वही दोनों मोमिन ये हैं, तुम हो वही दोनों। मैंने अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, अल्लाह फरमाते हैं जब दुनिया में मुलाकात दोनों के लिए करना नामुमकिन था तो मैंने भी फैसला कर रखा था ये मेरे दोनों बंदे मेरे लिए आपस मोहब्बत करते हैं तो जन्नत में दाखिल करूंगा, तो अपने सामने दोनों की मुलाकात करा देने के बाद फिर जन्नत में दाखिल करूंगा। अल्लाह दीनदारों से मोहब्बत तो कुन आलिमन औ मुतअल्लिमन औ मुस्तमियन औ मुहिब्बन, कितने दर्जे हो गए दोस्तों? चार। अब पांचवा वला तकुन खामिशान, खबरदार अब पांचवा रास्ता नहीं इख्तियार करना। इन चारों में से कोई ना कोई कुछ इख्तियार कर लो, मौत आने के पहले पहले आलिम बन जाओ, नहीं बन सके मुतालिम बनो, मुतालिम नहीं मुस्तबे बनो, मुस्तबे नहीं तो मुहिब्बन, इल्म और इल्म वालों से मोहब्बत करने वाले बन जाओ। और आज तो जब तक बीवी को तीन तलाक ना दे देने, जब सोचते हैं बीवी हाथ से निकल गई तब मौना से बड़ी मोहब्बत पैदा होती है। क्यों? अब किसी भी सूरत से मौली साहब दोनों को बना दें, बस क्या बताएं, ना मैं तलाक देना चाहता था ना वो तलाक देना चाहती, मैं भी उसको बहुत चाहता हूं वो भी मुझको बहुत चाहती है, लेकिन शैतान ने काम करा दिया इसलिए अब उसको बनाए। कहीं आगे इन जैसे मौलवी के पास तो तफसील पूछेंगे भाई कैसे तुमने तलाक दिया, तो अगर गुंजाइश है तो कह दे कोई बात नहीं रुजू कर सकते हो, और अगर उसने कहा नहीं नहीं रुजू नहीं कर सकते तो कहता नहीं कोई रास्ता निकाले, कोई रास्ता निकाले। दोस्तों आज उलमा से ऐसी बेरगबती, इल्म और उलमा से मोहब्बत करने वाला। अल्लाह फरमाते हैं अबू दर्दा अगर ये चारों मरातिब नहीं तुम्हारे अंदर, वला तकुन खामिशन, अब पांचवा रास्ता इख्तियार करोगे तो फतह अली हिला को बर्बाद हो जाओगे, न दुनिया तुम्हारी संवरेगी और न आखिरत में तुम्हें कामयाबी मिलेगी। दोस्तों इसीलिए हमने कहा हर किस्म के फितने से बचने के लिए क्या जरूरी है, किताबुल्लाह सुन्नत रसूल। नंबर तीन मेरे भाइयों बड़ी अहम है, वो भी याद रखें। तीसरी चीज जो है कोशिश करें उलमा से जुड़ने की, दोस्त उलमा से जुड़ने की, उलमा से जुड़ करके रहें, उलमा की महफिलों में आया जाया करें, उलमा से मिलते रहें, अपने दीनी दुनियावी सारी मुश्किलात में अपने से फैसला या नेट पर मार करके मैं खुद इस रिसर्च कर लूंगा, रिसर्च करेंगे तो आज बताएं हमारे पास कितने टेलीफोन ऐसे आते हैं कि पागल हो चुका है इंसान, नफ्सियाती मर्द, क्यों 50 किस्म के फतवे देके फैसला कौन करे? वो नहीं, आप आलिम रब्बानी के पास आए, आते जाते रहेंगे, टेलीफोन पर आप रखें, मुलाकात से रखें,
उनसे अपने ताल्लुकात बरकरार रखें। जहां भी मुश्किलात आएगी, जहां भी आप फिसलने लगेंगे, आलिम दीन आपकी रहनुमाई करेगा, आपके हाथ को पकड़ लेगा। इसीलिए दोस्तों हम ये कहेंगे, सबसे बड़ी चीज जो आज इंसान को इनहराफात, जलालत और गुमराही और सिराते मुस्तकीम से हटने से जो चीज बचा सकती है, वो उल्मा से ताल्लुक करना, कायम रखना। एक मिसाल दे तो बात बड़ी समझ में आ जाएगी। सही बुखारी की हदीस अबू मूसा अल अशअरी रज़ी अल्लाह तआला हदीस के रावी है, कहते नबी अलैहिस्सलाम ने बड़ी प्यारी बात बयान की। आने फरमाया, मसलो जलीसिस्सालह व जलीसिस्सू, एक अच्छे इंसान से दोस्ती करना, अच्छे इंसान में उल्मा का सबसे ऊंचा मकाम है, एक अच्छे इंसान से, आलिम से, दीनदार से मोहब्बत करना, दोस्ती करना, और एक बेदीन और बुरे इंसान से दोस्ती करने में फर्क क्या है। अल्लाह सुन शातर में मसल जली सालह व जली सु कहा मिलिल मिश्क व नाफिकिल कीर, एक इंसान दीनदार से मोहब्बत करता है, उलमा से मोहब्बत करता है, आलिम दीन से जुड़ा रहता है, उससे ताल्लुकात रखता है, तो अल्लाह फरमाते हैं इसकी मिसाल ऐसी है जैसे किसी इंसान ने अत्तार से दोस्ती की। अत्तार जानते हैं, पर खुशबू बेचने वाला, आज परफ्यूम लोग कहते हैं, हाँ परफ्यूम से दोस्ती करने वाला। जब परफ्यूम से दोस्ती करने वाले, हाँ कितनी गहरी बात है दोस्तों। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाते हैं कहा मिलिल मिश्क, एक इंसान अगर अत्तार से परफ्यूम बनाने वाले या इत्र बनाने वाले या इत्र बेचने वाले से अगर कोई दोस्ती की, तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमाते हैं उसकी तीन शक्लें हैं। वो तो दुकान पर रहता है, अपनी कंपनी में रहता है, अपने बाजार में कारोबार में लगा रहता है, उसको तो आपके पास आने का कोई चांस नहीं है। अब आप उससे मिलने के लिए जाएंगे तो तीन चीजें हैं आपके सामने, गौर से सुनना, तीन चीजें। नंबर एक, अम्मा अं यहूदिया का जाएंगे, आप बैठेंगे, जब आने लगेंगे तो इत्र की एक शीशी या परफ्यूम की एक, क्या कहते हैं, बोतल दे देगा, भाई मैंने नया खरीदा है, जरा ले जाए आप इस्तेमाल करें। संडास उठा के नहीं दिया, कूड़ा करकट नहीं दिया, गोबर और लीद नहीं दिया, समझ गए ना, क्यों, उसने दोस्ती की है इत्र वाले से। तो एक तो ये फायदा हुआ कि उसने पूरी एक बोतल दे दिया, ठीक है ना। नंबर दो, अगर वो एक बोतल नहीं दे पाता तो आप क्या करेंगे, जरा हाथ फैलाएं, आपको इत्र लगा दें, और वो भी नया बनाया है तो और खुशी में, मैं नया बनाया है आपको लगा देता हूं, तो हाथ में लगा लगा करके आपको खुशबू दे दिया, ठीक है ना। फायदा ही हुआ, खुशबू आई, बदबू नहीं आई, फायदा हुआ, नुकसान नहीं हुआ। तीसरी शक्ल ये है कि ना तो उसने बोतल दिया, परफ्यूम की बोतल नहीं दी, और लगाया भी नहीं, सैंपल के लाओ देखो सूंघ कितना अच्छा हमने बनाया है, कंजूस हो, बखील हो सकता है वो, लेकिन है कौन, परफ्यूम आरा। अल्लाह सुल फरमाते हैं जब तक वहां बैठे रहोगे खुशबू ही सूंघोगे, कोई बदबू नहीं सूंघोगे, बल्कि वहां से वापस लौटोगे तो तुम्हारे पूरे कपड़े और बदन से खुशबू आती रहेगी। घर आओगे तभी बच्चों को भी पता चल जाएगा कि हाँ डैडी ने इत्र इस्तेमाल किया है, क्यों, दोस्ती उसने किससे किया है, खुशबू वाले से। आप दीनदार से दोस्ती करेंगे, आलिम से दोस्ती करेंगे, उनसे मोहब्बत करेंगे,
तो जब जाएंगे तो दीन ही की बात करेगा, बिजनेस की बात नहीं करेगा। क्या ख्याल है आप लोगों का? वो मौलवी बेचारा बिजनेस की बात करे तो कोई जाएगा नहीं। क्यों? मौलवी साहब भी बिजनेस मैन है, बिजनेस करने के इरादा है, पैसा आ चुका है, इसीलिए ऐसे मौलवी के पास नहीं। जब तक बैठे रहेंगे आपको अच्छी बातें ही बताता रहेगा, गलती करेंगे वो समझाएगा, ऐब होगा वो सुधारेगा, आपकी सलाह करेगा। और अगर बहुत बिजी है आपको कुछ बता ना सका, तो जब तक वहां रहेंगे अगर किसी और से दीन की बात कर रहा है, टेलीफोन पर बात कर रहा है, तो बिजनेस की बात नहीं करता, किसी को मसला बताता होगा, किसी को नसीहत करता होगा। जब तक आप रहेंगे अगर नहीं भी बताए तो दूसरों से जो गुफ्तगू कर रहा है दीनी, उससे आपका फायदा होता रहेगा। और अगर ये भी ना कर सका तो जब तक वहां बैठे रहेंगे मजलिस की बरकत होगी, और कम से कम हराम काम और बुराइयों से, झूठ और गीबत से बचते रहोगे। ये है दोस्तों अच्छे दोस्त की मिसाल। इसके बरखिलाफ कनाफिकिल की, जिसने जाहिल से, बेवकूफ बेतीन से, सूद खोर रिश्वत खोर गीबत और चुंगली करने वाला, हराम कामों में मुतला रहने वाला, जिसने ऐसे दोस्त से दोस्ती की, अल्लाह से कनाफिकिल की। लोहार जानते हैं आप लोग? अब तो सब ऑटोमेटिक हो गया है। पहले लोहार भट्टी जलाता था, याद है ना, लोहा उसमें गरम करता था, फिर हथौड़ा लेता था और लोहे पर रख करके उसको पीट पीट करके लंबा चौड़ा छोटा सब कुछ बनाता था। अगर किसी ने बेदीन, बदअमल, बद किरदार, बद अकीदा, मुनहरिफ, अहले बिदात, जिसका अकीदा दुरुस्त नहीं, जिसका मनहज दुरुस्त नहीं, जिसके किरदार दुरुस्त नहीं, ऐसे इंसान से जिसने दोस्ती किया, अल्लाह सुन फरमाया उसकी मिसाल ऐसी है जिसने लोहार से दोस्ती की। अब लोहार से जो दोस्ती करेगा उसकी भी तीन शक्लें हैं, समझ गए ना। नंबर एक, लोहार के पास इतने आर्डर हैं कि अपनी भट्टी छोड़ करके आपके पास आके नहीं बैठेगा, सलाम किया, वेलकम किया और फिर एक कुर्सी रख देगा, आप भी बैठें, चाय मंगाएगा, चाय पिलाएगा, और आप मस्त हैं और नया जोड़ा खरीद पहन करके गए हैं, और भट्टी आग वाले से दोस्ती की, वहां बैठे रहेंगे, चिंगारी उड़ी, हाथ को भी जलाया, कपड़ा भी जला दिया, दुनिया जहन्नम से पहले ही आग में चलना शुरू कर दिया। कौन? जिसने गंदे किरदार, बदअकीदा इंसान से दोस्ती किया। इस दुनिया ही में जहन्नम के और अदाब कबर से पहले ही आग में जलना शुरू कर दिया, कपड़ा भी खराब हुआ और आग जिसमें भी चला दिया। लेकिन थे बड़े होशियार, आज इन्होंने मदा चख लिया आग का, लेकिन दोस्ती बड़ी पुरानी है, दोस्ती नहीं छोड़ेंगे। अब ये जाएंगे तो स्टूल या कुर्सी लेकर के इतने दूर बैठेंगे कि जहां चिंगारी उड़ करके न जा सके। बड़ी होशियारी किया, अब हमें आग नहीं जला सकती, हमारा कपड़ा खराब नहीं कर सकती। अल्लाह सुनी साथ में, वहां जब बैठोगे तो आग से तो बच जाओगे लेकिन गर्म धुआं और बदबू से नहीं बचोगे। जब भी कपड़ा तुम्हारा गंदा ही होगा, धुआं की बदबू आती रहेगी, कपड़ा गंदा होगा। फिर इनको तजर्बा हो गया, अब तीसरी मर्तबा गए तो कहते इतना दूर बैठू धुआं भी ना आए। बड़ी होशियारी किया इन्होंने, लेकिन दोस्ती किया लोहार से, हद्दा से, लोहे काम कर, जो आग में लोहा गर्म करता है दौड़ दे पीट रहा है। बड़ी होशियारी किया, ना तो कपड़ा चलेगा और ना तो जिसमें जलेगा और ना तो धुएं से कपड़ा खराब होगा, वो जो बांस आती है। इन्होंने खूब दूर बैठा बैठे, वो
लेकिन इतने दूर नहीं जा सके कि बात करने में कोई परेशानी हो। दोस्ती निभाने के लिए गए हैं ना, लोहार से दोस्ती निभा रहे हैं। अल्लाह सुनी शात माया आंख के अंगारे से बच गए, उसके गर्द गुबार से बच गए, धुआं नाक में धुआं ना गया, धुएं से बच गए। लेकिन दूर भी बैठोगे तो लोहे की और धुएं की बदबू तुम्हारे पूरे बदन और कपड़े में सराहत कर जाएगी। अगर अपने आप को जलने से बचा भी लिए तो याद रखना अब बदबू से अपने आप को नहीं बचा सके। ये तीन शक्लें होती हैं दोस्तों। तो इसलिए हम ये कहना चाहते हैं दोस्तों कि हमेशा अगर हम चाहते हर किस्म के फितने से बचें तो उलमा से बेहतर मखलूक दोस्ती के लिए जो आपके हर हर हरकत पर निगाह रखे कोई नहीं है। आप बैठेंगे तो उलमा के यहां उलमा की मजलिस में आपको फायदा ही फायदा होता रहेगा। अल्लाह अकबर। हमारे असलाफ कहते थे इमाम महमून बिन महरान, नाम याद रखिए, इमाम महमूद मैमून बिन मेहरान। बल्कि इससे पहले हजरत अबू दर्दा की बात सुना दूं। अबू दर्दा रदियल्लाहु ताला अन्हु, दोस्तों उलमा से जुड़ने का मतलब है, अहले हक से उलमाए रब्बानी से जुड़ने का मतलब है कि आपका दीन, आपका अखलाक, आपका अकीदा महफूज रहेगा। इसीलिए ये दोस्ती बड़ी कीमती है, ये दोस्ती बड़ी कीमती है, इसकी बड़ी अहमियत है। अबू दर्दा रदियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं इन्नकुम लन तदारु बिखैरिन मा अहबतुम खियारकुम वकील फीकुम बिलहक। अल्लाहु अकबर। कितनी प्यारी नसीहत अबू दर्दा रदियल्लाहु ताला कहते हैं ऐ लोगो याद रखना लन तजालु बिखैरिन, इस दुनिया में इज्जत की सुरखुरुई की जिंदगी, वेकार की जिंदगी, कुवत और ताकत और पावर की जिंदगी खुशहाल जिंदगी उस वक्त गुजारोगे लन तज़ालू बखैरिन, अल्लाह अपनी रहमतों का बरकतों का दरवाजा तुम पर बराबर खुला रखेगा। कब तक? तब तक मा अहबबतुम खियारकुम, जब तक तुम अपने उलमा से मोहब्बत करते रहोगे, अपने कौम अपनी जमात उलमाए हक उलमाए रब्बानी से जब तक तुम उनसे मोहब्बत करते रहोगे, मा अहबब तुम खियारकुम, जब तक उनसे तुम मोहब्बत करते रहोगे और मोहब्बत करोगे तो उनसे जुड़े रहोगे, हर मुश्किल में उनसे पूछते रहोगे, मिलते रहोगे, वकील फीकुम बिलहक, और जब तक ये उलमाए रब्बानी तुम्हारे दरमियान हक की बातें तुमको बताते रहेंगे। अबू दर्दा कहते हैं लन तज़ालू बिखैरिन, हमेशा उस वक्त तक अल्लाह और उरूज के तरक्की के खैर और बरकत के दरवाजे तुम पर खुला रखेगा जब तक अपने उलमा से तुम मोहब्बत करते रहोगे और उलमा को हक कहने की इजाजत होगी, हक जाहिर करते होंगे, हक बबा के दोहल ऐलान करते होंगे और बातिल को मिटाते होंगे, उस वक्त तक रहमतों का दरवाजा कोई बंद नहीं कर सकता, तुम्हारे ऊपर कोई गोली नहीं चला सकता, तुम्हारे ऊपर कोई अपना गैस व कदम नाजिल नहीं कर सकता, तुम्हारे खिलाफ कोई बिल पास करना चाहे तो लहा तोड़ कर रख। क्यों? तुम्हारे यहां वो लोग हैं जो उलमा से मोहब्बत करते हैं और उलमा को ये मकाम दे रखा है कि मिंबरों मेहराब से हक का ऐलान करते हैं और बातिल को मिटाते हैं। जब तक ये चीज तुम्हारे अंदर है खैर और बरकत का नुज़ूल होता रहेगा। लेकिन आगे अबू दर्दा कहते हैं और याद रखना जिस दिन तुम्हारे यहां उलमा की मिसाल बकरी की हो जाए ला तकूनु कशातिन नती, बकरी देखा होगा
आप बकरी को चारा दें, एक बर्तन में रख दें, बकरी खाने लगती है, कोई बाहर की बकरी आए तो क्या कर देती है? सींक से मारती है। अपने खाने में किसी को शरीक नती, सींक से मारने वाली बकरी के माने न मान जाओ कि बकरी मार खा रही है आपका की बकरी, आपने चारा दिया, कोई दूसरी बकरी आती है तो सींक से मारती है। अबू दर्दा कहते हैं जिस दिन तुमने उलमा के साथ सींक चलाने वाली या सींक से मारी जाने वाली बकरी का मकाम दे दिया, फिर अल्लाह ताला के अजाब से पूरी कायनात मिलकर तुमको बचा नहीं सके। आज उलमा का मकाम, उनकी तौहीन, उनकी इंसल्ट, आप क्या समझते हैं? लन तज़ालू बख़ैरिन। मेरे भाइयों, ये उलमा आपके रहबर हैं, यही आपकी रहनुमाई करते हैं, हक़ का बातिल आपको समझाते हैं, गले फाड़ फाड़ करके आपकी इस्लाह करना चाहते हैं। इनका एहतराम, इनकी इज्जत और इनकी बातें सुनना, कबूल करना, इस्लाह करना, जब तक ये चीज बाकी रहेगी इंशाअल्लाह खैर का दरवाजा खुला है, और जहां ये चीज खत्म हो गई फिर इस्लाह का दरवाजा बंद हो जाता है। अल्लाह अकबर। मैमून बिन मेहरान रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, कितनी प्यारी बात कहते हैं, लोगो अल उलमाओ वालती फी कुल बिलादिन बलादिन, जहां मैं जाता हूं, जरा गौर से सुनो, इतने बड़े इमाम, मैं जहां भी जाता हूं, जिस शहर में जाता हूं, जैसे कोई गिरी पड़ी भूली बिसरी चीज को ढूंढता है, मैं शहर में दाखिल होता हूं तो अपना बिजनेस, अपना कारोबार, रिश्ता नाता, दोस्तों को तलाशने के बजाय सबसे पहले मैं उलमा को ढूंढता हूं कि हम चंद दिन के लिए, एक हफ्ते के लिए आए हैं, किसी आलिम रब्बानी को ढूंढ लें, पता नहीं कब हमें क्या जरूरत पड़ जाए, उलमा की तरफ हम रुजू कर सकें। अल उलमा हुम वालती फी कुल्ले बलदिन। मैमून बिन मेहरान कहीं भी जाता है, शहर में जाने दाखिल होने के बाद सबसे पहले हम किसको ढूंढते हैं? उलमाए हक को। अब आगे जरा सुनो, कहते हैं वह बुगियती इंदमा यफ़क़द अल-क़ुदून, और जैसे कोई इंसान अपनी गिरी पिड़ी चीज को, अपनी चीज को जाए होने से बचाता है, हम ऐसे ही उलमा को ढूंढ ढूंढ करके निकालते हैं। फिर आखिरी बात बड़ी प्यारी, गौर से सुनो, कहते वजद तो सलाह कल भी फिर मुजादसते उलमा, हमने अपने दिल का सुकून, दिल का सुकून, दिल की इस्लाह, अपने अकीदे की इस्लाह, मनहज की इस्लाह, अपने अमल की इस्लाह, हमने दुनिया में सिर्फ उलमा की मजलिस में पाया। दोस्तों, जब हम इस इन महफिलों से जुड़े रहेंगे तो यकीनन अल्लाह ताला हमारे मनहज, हमारे अकीदे की हिफाजत करेगा। बल्कि एक दूसरा कौर इनका बड़ा अहम है, बड़ी प्यारी बात, और इसी को ऐसे कतादा वगैरह के भी कौर है, कहते हैं हर शहर में जैसे जिंदा रहने के लिए मीठे पानी की जरूरत होती है, ऐसे ही ईमानी इस्लामी जिंदगी गुजारने के लिए किसी शहर में आलिम रब्बानी की जरूरत होती है। मीठे पानी के बगैर किसी शहर के लोग जिंदा नहीं रहते, प्यासे मर जाएंगे। ऐसे बगैर आलिम रब्बानी के अगर कोई शहर खाली है तो वहां शैतान गलबा हासिल कर लेता है, शयातीन इंस और जिन दोनों मिलकर के गुमराही के रास्ते हमवार कर देते हैं और हिदायत की राह से महरूम कर देते हैं। दोस्तों, इसलिए मैं यही कहूंगा आप हजरात से कि उलमा से अगर अपने अकीदे, अपने मनहज और इन्हराफा से अपने को बचाना है तो उलमा से जुड़ करके रहे। बात लंबी हो गई, फिर एक आखिरी चीज और बता देते हैं, तीन हो गई, चौथी चीज, चौथी चीज, सीरतुन नबी का मुताला करो। दोस्तों, किसका? सीरतुन नबी का। आज जितने फितने आ रहे हैं दुनिया के अंदर,
जितनी मुश्किलात आप सम देख रहे हैं, इन तमाम का सारा इलाज रोडों पर निकलने से नहीं हल होगा। सीरत नबी का मुतारा करें और सीरत नबी का को अमल मिलाए, सारी मुश्किलात। क्यों? लकत कान लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह के जमाने में हाफिज इमामुद्दीन अलवासती रहमतुल्लाह अलैह, ये बड़े ही बाद में दीनदार बने, बड़े अच्छे बने, अल्लाह ताला इनकी कब्र को नूरों से भरे। कहते हैं इमाम इब्न कसीर के उस्ताद भाई, इसलिए इब्न कसीर बड़ी प्यारी बात कहते हैं, दोस्तों सीरत पढ़ो। और सीरत का मामला क्या है आज? सीरत से इतने लोग नावाकिफ हैं, हमने कहा कि बताया होगा कभी, माशाल्लाह ये साहब कहने लेके मिले, कहने लगे मैं इमाम बुखारी का टेलीफोन नंबर ढूंढ रहा हूँ। ये है सीरत नबी, किसका नंबर ढूंढ रहा हूँ? इमाम बुखारी का, वो भी मोबाइल नंबर चाहिए। क्यों भाई? कहने के हमने बुखारी की स्टडी की है, रिसर्च किया है, कई हदीसें इमाम बुखारी ने सही बुखारी में झूठी लिख दी हैं, तो मैं टेलीफोन नंबर ढूंढ रहा हूं, टेलीफोन मिल जाए तो कहूं बुखारी साहब जरा अपनी इस्लाह कर लें। एक इंसान दाढ़ी भी रखा है, नमाज का पाबंद भी है, लेकिन इतनी बड़ी जहालत क्यों? उलमा से दूरी और अपनी खुद तहकीक पर मस्त है। वो क्या हुआ? वो समझते थे कि शाही मस्जिद दिल्ली के जामे मस्जिद के इमाम बुखारी है, उसकी लिखी हुई है सही बुखारी है। जरा सोचो, ये मेरे साथ हो रहा है, मेरे साथ हो रहा है, मैंने मुझसे गुफ्तगु कर रहा है और मुझसे टेलीफोन नंबर मांग रहा है, और कहा एक हफ्ते से मैं मांग रहा हूं लेकिन अभी तक नहीं मिल पाया। जरा सोचो, ये इंसान हिंदुस्तान के सारे हीरो और हीरोइन के नाम जानता होगा, हर एक के किरदार जानता होगा, लेकिन इस्लाम का हीरो इमाम बुखारी को नहीं जानता, तो नबी को क्या पहचानेगा? इसी साउथ इंडिया की बात बता रहा हूं। यही एक इंसान मुसलमान हुआ, आज से तकरीबन 25 साल कब्र, ताज्जुब करेंगे तो अपने घर जाने के बजाय जिस दोस्त के हाथ मुसलमान हुआ तो उसके यहां आया दुबई से छुट्टी पर, अल्लाह अकबर। तो अब बेचारा चूंकि वो आया हुआ है छुट्टी पर एक महीने के लिए, उसकी बहनें भी आई है, उनके यहाँ जाना है, खाला के यहाँ जाना है, रोजाना वो निकल जाता था, लेकिन बूढ़ी माँ से कहा था अम्मी जान ये नौ मुस्लिम है, इसको आप हमको जैसे हम आपके बेटे हैं, इसको आप अपना बेटा बना लें। तो बेटे और माँ का रिश्ता बेटे ने जोड़ दिया, बेटा रिश्तेदारों से मिल रहा है, और ये नौ मुस्लिम जो था उस बूढ़ी माँ को बैठा करके नबी की सीरत नबी की सुन्नत सिखाता है, बहुत अच्छी लगती है बातें। एक दिन कहती है बेटे ये मोहम्मद साहब उड़पी के किस गली में रहते हैं, तो इतने अच्छे इंसान है, मैं चाहती हूं उनसे मुलाकात कर लूं। अभी इस सदी के अंदर बूढ़ी औरत उड़पी के मोहल्ले में, उड़पी का नाम सुना है ना, उड़पी के मोहल्ले में किस गली में किस घर के अंदर रहता है मोहम्मद, बड़ा प्यारा, बड़ी प्यारी बातें हैं, हम चाहते उससे मुलाकात कर लें। जिंदगी गुजर गई, कब्र में पैर लटके हुए, अभी तक ये पता नहीं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं कौन, क्या जवाब देंगे? मेरे भाइयों, जब के यहां कब्र में पूछेगा अल्लाह फरिश्ता मा तकूलु फी हाज़ा रजुल, इसके बारे में क्या ख्याल है? हा हा ला अदरी, मुझे पता नहीं, हा हा ला अदरी, नहीं नहीं मुझे पता नहीं, ये कौन से हैं? इस सेकुलर लोगों का अंजाम, पूछा गया मा दीनो, क्या दीन है? इतने फिरके थे, मैंने अपना दीन क्या है आज तक मुतायन, मैं सबको मानता रहा। ये है सेकुलर, हम सबको लेके चलते, सबको अच्छा समझते हैं, हद भी सही, हक भी सही, बातिल भी सही। और हमारे यहां यूपी की इस्लाह में कहते हैं बैल भी गाह भी नार, समझ गए ना, बैल भी गाह भी नो, गाय भी गाह भी, इतना पता नहीं कि गाय गाह भी होती, बैल गाह भी नहीं होता। अरे ये सेकुलर ज़हन रखने वालों, जब
फरिश्ता पूछता है मा इस्म दीनो, क्या दीन है? हा हा ला अदरी, मैंने कुछ नहीं तहकीक किया। क्या? समीतुन्ना से अकूलून कौलन, सुना है लोग किसी को मोहम्मद कहे, मैंने भी कह दिया मोहम्मद, मैंने सुना था लोग मुसलमान, मैं भी अपने आप को मुसलमान कहता हूं, लेकिन ये मुझे पता नहीं है क्या। आज कहते हैं हम सुन के मुसलमान है, पता चलेगा सुन के मुसलमान होने का क्या अंजाम हो रहा है। हाँ हाँ, मैं सुनने मुसलमान हूं, मैं सुन के मुसलमान, अल्लाह अकबर। मैंने खुतबा दिया से तकरीबन 30-35 साल कबल, जरा इला ये रहमी बता दी, तो मिंबर से उतरा, कहा तू पक्का हावी है? हावी है वो, हावी तू पक्का हावी है, बोलता पंजाबी था, तू पक्का हावी है? मैंने कहा तू कौन है? कहा सुन्नी। मैंने कहा वहाबी क्यों? कहा तू वहाबी है। मैंने कहा सुन्नी कौन? हम सुन के मुसलमान हुए, बस सुन के मुसलमान, इसलिए हम सुन्नी हैं। अल्लाह अकबर। समेतुन्ना से यकूलूना कौलन, हमने सुना को कुछ लोग कहते थे एक बार, हमने भी कह दिया, इल्म हमें नहीं, हकीकत का इल्म मुझे नहीं। तो दोस्तों हम ये कहना चाहते, सीरत पढ़ो, सारी मुश्किलात का सीरत में। इमाम इमादुद्दीन वासी कहते हैं, हमारे ऊपर ऐसे हालात आए कि मैं खुदकुशी करना चाहता था, मनहाज अकीदा बेकरारी बेचैनी, ये कहता है वो ये कहता है वो ये कहता है, ऐसे सुन सुन के कहते पागल हो गया। मैं किसी खानकाह में गया तो उसने तीन फूक मारा, जाओ चंगे हो गए। कहा पहले जो गए तो उससे ज्यादा शख्सुभाव हमें पैदा हो गया। कहा फिर वहां आया, कहा और फला जगह दरगाह पर जाओ, एक बड़े बुजुर्ग वहां बैठे, उनके फूक मारने से बच्चे पैदा हो जाते, बड़ी सही हो जाते, तुम्हारा भी दिमाग और दिल सही हो जाएगा। कहा सफर तय करके वहां गया, वहां गया तो ग्रीन कपड़ा पहना हुआ, पूछे तो कहा उस तीन फूक मारा, कहा जाओ छे गई। कहा अल्लाह की कसम आया, उस पहले तो सही कुछ ठीक था, इसलिए और हमारा बेड़ा करके किया। कहा जिसने जहां जहां बताया अपनी परेशानी दूर करने के लिए हर अड्डे पर गया, आखिर में कहीं सुकून ना मिला। कहते मैंने सोचा इतनी बेकरारी बेसुकूनी से बेहतर खुदकुशी ही कर लो, खत्म हो जाओ, कब तक कितना हम परेशान, नींद हराम, खाना हराम, सुकून नहीं। ये तकरीबन 8वीं सदी हिजरी के इब्तदा का वाकया है। अल्लाह अकबर। कहते तंग आ गया, परेशान हो गया और खुदकुशी के लिए मौका तलाश रहा था, कोई ना देखे खुदकुशी कर लू। कहते हैं यही अड्डा ढूंढ रहा था कहीं खुदकुशी कर डालू, इतने में एक साहब मिले, क्यों परेशान? मैं खुदकुशी कर लूंगा। क्या बात है? मैंने इतना इलाज किया, हमारे दिलो दिमाग को सुकून नहीं मिल रहा है। क्या किया? यहां गया वहां गया यहां गया, बस आसमान बाकी है, वरना हट के जा चुका, सब इलाज कर लिया लेकिन कोई इलाज ना मिला। तो उस शख्स ने कहा देखो हर जगह तजर्बा कर लिया। कहा कहा मैं तुम्हें एक आदमी का नाम बता, तुम उनके पास जाओ। कहा दिमश्क जाओ, इब्न तैमिया नाम के एक बहुत बड़े आलिम हैं, जाके तुम उनसे मिलो, अपनी तकलीफ तुम उनसे बताओ। कहते हैं गया माशाल्लाह, ढूंढता हुआ इब्न तैमिया के बाद पहुंचा, तो अभी तक जहां जहां गया था या फूक मारा था या तावीजें लिख के दी थी, समझ गया ना? क्या तावीजें? किसी ने कहा काला जादू है, किसी ने कहा नजर लग गई है, किसी ने बहुत सारे धंधे अपना चुका था। इब्न तैमिया के पास गया, सोच रहा था इतने सब कुछ कर चुके ये मुल्ला क्या बताएगा। कहते मिला और उनसे अपनी तकलीफ दूर की, कहा सब इलाज कर लिया? कहा कि हाँ। कहा अच्छा ऐसा कर, मैं तो न तावीज देता हूं और न फूक मारूंगा, मैं कुछ नहीं, मैं तुझको कहता हूं दुनिया पढ़ना आता। कहा कहा जा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का मुताला कर, तू किसका मुताला कर? सीरत नबी, या सीरत नबी का मुताला कर। कहा कि पहला आलिम मिला जो ना कुछ लिया ना ताबीज लिखी ना कुछ इसने और हमारे ऊपर फूंक मारा, इसने कहा जाओ सब इलाज कर चुके, एक मेरा बताया हुआ इलाज कर, इंशा अल्लाह तुझे जरूर शिफा मिलेगी। कहते हैं गया
जाओ सीरत नबी का मुताला करो। आया और सीरत नबी का मुताला शुरू कर दिया। कहते सीरत नबी का मुताला जब शुरू किया तो आंखें खुल गई, ला हमारे ऊपर कौन सी मुसीबत है, सारी बलाएं मुसीबत तो किस पर आई थी। कहते नबी कहते सीरत का मुताला करना शुरू किया, चंद दिनों में अल्लाह ने हमारी सारी परेशानी दूर कर दी। दिलो दिमाग जो खराब हो रहा था, हालात के पेश नजर जो मजबूर हो गया था, खुदकुशी करने पर आमादा था, अगर इलाज मिला तो नबी के सीरत में मिला। दोस्तों आज हम सब की सीरत पढ़ डालते हैं लेकिन नबी के सीरत का मुताला समझते हैं। सीरत नबी का इजलास करा लिया बस काफी हो गया। दोस्तों सीरत नबी के इजलास से कुछ फायदा नहीं होगा, अमल जब सीरत पढ़ेंगे मुताला करेंगे तो जरूर इंशाल्लाह ये आए हुए जो आसमान के बादलों के मानिंद जो फितने मुश्किलात आपके खिलाफ परेशानियां जो दुनिया मुसल्लत कर रही है, इंशाअल्लाह अगर नबी की सीरत का मुताला करेंगे तो सीरत के मुताले से हमें कलबी सुकून और ये सारी बनाएं हवा में उड़ती नजर आएंगी। जरूरत है दोस्तों सीरत नबी का। बहरहाल बातें लंबी हो गई, ये कुछ हमारे पास तकरीबन 8-10 निकात थे, फिर कभी हाँ यही कहेंगे जमाना बड़े शौके से सुन रहा था हम ही रुक गए दास्ता कहते कहते। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक नसीब फरमाए। लेकिन ये 4-5 चीजें मैंने बयान की हैं, किताब सुन्नत का मुताला, तालीम, उलमा से जुड़ करके रहना, और एक आखिरी चीज दो लफ्जों में बता दें, अपने बड़ों से जुड़ के रहना। किससे? अपने बड़ों से। आज सबसे बड़ी आफत अपने बड़ों से जुड़ करें। और बड़े तीन होते हैं, एक मुल्क का बड़ा हाकिम, दूसरा उलमा, उलमा बड़े, ठीक है ना, और नंबर 3 घर का बड़ा, कौम का बड़ा, मोहल्ले का बड़ा। आज इस मोबाइल ने सबको, पहले तो मियाँ बीबी के दरमियान जुदाई करने के लिए हारूत और मारूत जादू करते थे, और आज मोबाइल ने सबको जुदा कर दिया, सब अलग हो गए। बीवी को शौहर की खबर नहीं, शौहर को बीवी खबर नहीं, बच्चों को बाप की खबर नहीं और बाप को बच्चों की खबर नहीं, हर एक अपने में मस्त है। और जब तक आंख ना बंद हो जाए, गिरे नहीं, तब तक मोबाइल नहीं छूटेगा। सोते हुए अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु वाहया पढ़ना भी नसीब। दोस्तों अकाबिर अपने बड़ों से, अलबरकतु मा अकाबिरकुम, अल्लाह ने फरमाया अपने बड़ों से मिलकर के रहो, बड़ों से, बूढ़ों से, हैं खानदान के तजर्बेकार लोगों से, इनके साथ जब आप मिलकर के रहेंगे तो इंशाल्लाह इनके तजर्बे बहुत ज्यादा हैं। यूनिवर्सिटी में PhD करने के बाद वो चीज नहीं मिली मिलेगी जो बुजुर्गों के तजर्बे से। सतुब्दी लकल अय्याम मा कुलता जाहिला वयातीक बिल अखबार मा लम तज़व्वदी। बड़ों के साथ बैठोगे, ये तजर्बा सुनोगे तो वो चीजें जो बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियों में नहीं हासिल हुई थी, बड़ों की मजलिस में बैठने से वो इल्म तुम्हें हासिल हो जाता है। तो हमें चाहिए कि बड़ों की नाकदरी ना करें। खानदान का बड़ा हो, बूढ़ा दादा हो, बूढ़ा बाप हो, ताया हो, कौम और कबीले का बड़ा हो, अगर वो दीनी मिजाज रखता है तो उसके बाद उठना बैठना ये आपके लिए खैर और बरकत का दरिया होगा। जो आप आंखों से देख रहे हैं, मुमकिन है इससे बड़ी चीज और इसका बड़ा हल अपने तजर्बे की रोशनी देख चुका हो, कर चुका हो, तो उससे आपका बड़ा फायदा होगा। अल बरकतु मा अकाबिरकुम, अल्लाह तो शर्माते फरमाते हैं सारी बरकत है तो अल्लाह ने बड़ों के साथ मिल करके रहने में है। लेकिन आज ये रिश्ता बिल्कुल, क्या ख्याल है, टूट गया है ना। आज से तकरीबन 10 साल कुछ पहले औरंगाबाद महाराष्ट्र में चला था, कुछ किसानों के किट का बड़ा हंगामा हो रहा था, सारे नेट वगैरह बंद कर दिए गए थे। तो मैं औरंगाबाद से निकला, किसी दूसरे शहर बीड़ या परभनी जा रहा था प्रोग्राम के लिए, तो एक पेपर में आया, एक हिंदू लिखता है राम राम। अब मुझे पता चले बीवी भी वफादार है, बच्चे भी फरमा बरदार है। हेडिंग काम किया था क्या, राम राम, अब पता चला बीबी भी वफादार है,
अब बच्चे भी फरमा अरे दिखते हिंदू दिख रहा है। फिर पढ़ा तो क्या कहा कि जब नेट बंद हो गया, सारे इलेक्ट्रॉनिक चीजें खत्म हो गई, तो बीबी को भी मौका मिल गया, साथ आके बाजू में बैठती है, समझ गए ना। और जब बच्चों का मोबाइल बंद हो गया तो बच्चे भी डेडी क्रेडी करते हुए अब टाइम पास करने के लिए मेरे पास आते हैं। वरना मेरा अंदाजा यह था मेरी बीबी से ज्यादा बेवफा किसी की बीबी नहीं और बच्चों से ज्यादा किसी के बच्चे नफरमान नहीं। लेकिन राम राम, बीबी भी वफादार साबित हो गई और बच्चे भी फरमा। क्यों? कहता है जब सारी मशगूलियत खत्म हो गई तब डेडी मम्मी याद आ गई। इससे पता चलता है कि अकाबिर के साथ जुड़ने का कितना सिलसिला खत्म हो चुका है। दोस्तों आप, मैं समझता हूं सब लोगों ने सारा बचपना बड़ों के पास रात को बैठ करके, न घरों में टीवी था ना रेडियो था ना कोई खुराफात थी, टाइम पास करते बूढ़ों के पास, दिन भर मेहनत काम करते और रात को अपने बड़ों के पास बैठ करके बाबा कोई कहानी सुनाई, नानी कोई कहानी सुनाई और जरा पढ़ी लिखी रखती थी वो दीनी कहानियां सुनाती थी। अल्लाह के कम कितनी औरतें ऐसी हैं पूरी की पूरी सीरत याद है। हमने कहा कैसे, कहा हमारी नानी सारी बच्चियों को बैठा करके पूरी सीरत नबी पढ़ के सुनाती थी। लेकिन आज मैडम को भी इतनी फुर्सत नहीं। तो अलबर का तो इस गुमराही का, इन्हराफ का एक बहुत बड़ा सबब यह भी है कि हमें नौजवानों का और बड़ों का कनेक्शन आज बिल्कुल ऐसा कट गया है कि वो जुड़ने के लिए तैयार नहीं। और सुना होगा, सुना होगा अभी बेटे ने माँ को गोली मारी है। क्या था, बेटे ने चोरी नहीं किया था, माँ ने कसूर ये था माँ ने मोबाइल छीन लिया था, माँ ने मोबाइल छीना, अब बेटे ने जाकर के माँ को कत्ल किया। फिर अभी मुस्लिम अक्षरती शहर के अंदर आज से दो हफ्ता पहले की बात है, बकरी से पहले, अल्लाह अकबर, बाप खा करके बैठा हुआ कुर्सी पर, हकीकी बेटा बाहर से पिस्तौल लेके आया, सर पर तीन फायर करके सर को कीमा बना दिया। मुसलमान, ये सब क्यों हो रहा है? ये अल्लाह ताला का अजाब है। क्यों? ये छोटे बड़ों का रिश्ता जुड़ना, मिलकर रहना और बड़े छोटों पर शफकत करें और उनकी इसलाह करें और ये सारी चीजें खत्म हो गई है। अब किसी को किसी से कोई रिश्ता बाकी, अल्लाह ताला अमल की तौफीक नसीब फरमाए। और फिर कभी इंशाअल्लाह इस मौजू पर तफसीली गुफ्तगू करने का अल्लाह ताला मौका दे। अकुल माजरत चाहेंगे, शायद टाइम भी ज़्यादा हुआ और शेख भी आकर के बैठ गए हैं, और वरना तो हिम्मत हो तो सुबह तक चलेंगे। है हिम्मत नहीं? चले अकुल को रिहादा वास्तफुरुल्लाह मिन कुल्ली ज़म्बिन वअतूबु इलैह।